काम कर। ठीक है ठीक है। ये देखो बटुक पटेल फरसान, लोग फरसान नहीं करते, मेरा फोटा देके फरसान खरीदते। आरो द बोर्ड काम कर। ये बराबर ठोक, बराबर ठोक। ये बाजू થઈ જા चल। नमस्ते शेठ जी। हाँ नमस्ते। तू नमस्ते नहीं करते? मारा जेવો सेठ ना मारे बटुक पटेल। हाँ चलो काम करो। हरा उमर बता। बटुक पटेल फरसान बी पची बाको। પપ્પા કેમ છો? મજામાં? મારી ચિંતા નહીં કરો પપ્પા, હું બહુ ખુશ છું. બહુ સારું છે પપ્પા. उसने इस साल 3 फैक्ट्रियां खोल दी है. बिजनेस में 50 मिलियन पाउंड्स का प्रॉफिट हुआ है पप्पा. और हमने लंदन का सबसे बड़ा बंगला खरीद लिया है. हाँ, तुम्हारी बहुत याद आवे छे पप्पा. मम्मी! आई मम्मी, मम्मी, आई मम्मी क्या मारो छो? मम्मी क्या मारो छो? के मारो छो? घेर सबको? अरे गधेड़ा! क्या मारो छो मम्मी मैंने? के मारो छो? अरे गधेड़ा, तेरे को कब समझ में आएगा? बंगला कितना भी बड़ा हो, पर वो घर नहीं बनता जब तक उसमें परिवार ना हो. अरे परिवार है ना, तू छे, हूँ छू, भैंस छे, बेंटली गाड़ी छे, परिवार हो गया ना? परिवार है, ये परिवार है. और मेरी हेतल का क्या? अरे पिछले 2 साल से वो तुझे फोन करती है, पापा माफ कर दे, माफ कर दे, और तू है जो उसे माफ ही नहीं करता. अरे तुझे तो ये भी नहीं मालूम कि तेरा दामाद दिखता कैसे? अरे दामाद तो मैंने ढूंढा था दामाद। वो अहमदाबाद का फरसान किंग रमेश सोनी, तुमको मालूम है? वो अहमदाबाद में सबसे बड़ा बड़ा बंगला है उसके पास। और वो हेतल, वो गई थी लंदन पढ़ने को और वो हकला था वो वेटर के साथ शादी किया। मैं कभी माफ नहीं करूंगा। अरे तू बाप है या स्टेट एजेंट? बंगला बंगला करता खुद तो झोपड़पट्टी में पैदा हुआ. तू मेरे को बांध दे, मेरा चमड़ी उतार दे, मेरे को बांध के मार डाल, लेकिन मैं उसको और उसके पति को कभी माफ नहीं करूंगा। नहीं माफ करेगा? नहीं माफ करेगा? तू जो चलो काम करो. चलो चलो काम करो, ये तो डेली एपिसोड है. ऊपर फूल हजारी बटुक पाए गले मोती. जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण. वेलकम सर, वेलकम. धारवा करता बेटर लागे छे. झाड़ से बेटर लगता हूँ. ना ना, जैसे मैंने सोचा था उससे काफी अच्छे लगते हो. ओके. गुजराती आवड़े छे? थोड़ी थोड़ी आती है. वैसे पाप नहीं है. चल चल. पप्पा पप्पा, सैंडी का भाई अन्ना हेतल का बाप है. दामाजी आ कौन छे? आपकी बेटी है वो. अरे बाजू वाली. वो अपनी लैंडलेडी. लैंडले आ तारू घर નથી? नहीं, मारो घर छे. मेरे घर है. तो फिर लैंडलेडी? पूरे लैंड में इनके जैसी कोई लेडी नहीं है. સાચી વાત છે. પપ્પા પાય લાગુ. પપ્પા કેમ છો? જીતે રહો. દામાજી આદાબ. દામાજી આ કોણ છે? ये घर में खाना बनाता है. ये रसोईया. लेकिन इतने अच्छे कपड़े. यहाँ सब कुक कैसे ही कपड़े पहनते हैं. इंग्लिश कुकर. हाँ. कुकर. दामाजी ये क्यों हकला रहा है? हकलाते तो तुम हो ना. जब मालिक हकलाता तो नौकर भी हकलाता है. क्योंकि ये मेरी इज्जत करता है, इसलिए ये भी हकलाता है. लेकिन तुम तो सिर्फ एक ही बार हकलाया अभी तक. खाने में क्या बना? हलवा खाओगे? आप खाओगे? नहीं. नहीं. ठीक है. मैं बेबी को लेकर आ. रात
નાતી આવી ગયો મારો નાતી આવી ગયો મારો નાતી આવી ગયો આપી તો મારો નાતી मेरा नाती दो कैसे आया ये आया नाती दो अभी दे ये आया मारो नाती काला आप ऐसे कैसे कह सकते हो पापा? काले गोरे का जमाना गया। मैं सावली हूँ, मम्मी सावली थी। अरे सांवली तो ठीक छे पण आ तो डांबरનો ટુકડો છે कुछ भी कर ले, झूठ बोले, मेरे घर को बचा ले। दामाद जी जी ये कैसे हो गया क्योंकि मेरी दादी अफ्रीका से है अफ्रीकन जी ओ जावे ओ जावे ओ जा हे ओ जा ओ जावे ओ जे हे अलुमा कलुआ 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 अलुमा कलुआ ठीक है बच्चे का नाम क्या है राहुल राजेश, रोहन राज। अरे मारू राहुल राजेश रोहन राज अरे काळा छे तो હું થયું દિલવાળા છે हम तेरे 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 चाहने वाले अब बच्चे के साथ कब तक खेलते रहेंगे? हाँ चलिए मैं आपको आपका बेडरूम दिखाती हूँ। आइए बेबी को मुझे दीजिए। मजे वो मिठो छे चल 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 मारे गुलाब जामुन आया आया मैं किस एंगल से आया लगती हूँ? कुक कुक मैं कुक Look, I'm sorry, baby. हम लोग और क्या कर सकते थे? मैं बताता हूँ झूठ बोलने से अच्छा है सच बोल सकते थे 50 झूठ बोल चुका 50 झूठ मुझे और बोलने पड़ेंगे इसके पापा के सामने पागलों की तरह अफ्रीकन डांस कर रहा हूँ मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्या कर रहा हूँ पागल हो गया हूँ लेकिन तुम लोगों को बोलने से क्या होगा मेरी तो किस्मत खराब है देखा देखा मेरी किस्मत ओह तेरी किस्मत खराब है हाँ तेरी किस्मत तुझे मोइला तेरी तेरी मेरी बीवी तेरी बीवी तेरी बीवी मेरी बहन तेरी होने वाली बीवी तेरी बीवी मेरी बहन ये हर बार हर औरत तेरी बीवी और मेरी बहन बन जाती है और तेरी किस्मत खराब है वाह शाबाश हाँ? ओह, ये सब छोड़ो। अफ्रीकन बच्चा। स्टेला का है तुम्हें भी हर चीज जल्दी चाहिए ना नकली बच्चा नकली पति नकली घर नकली पापा के बारे में ऐसे मत बोलना। पापा असली है, ओके? पापा पापा वो अमना માઉસી આ કૂતરાઓની સામે ના નાચતા कुतरा मौसी આ હાથ મને આપી દે ધનનો मैं भूल गई थी। क्या पापा को नींद में चलने की बीमारी है। व्हाट इट डजंट नो है गब्बर सिंह क्या मैं रिश्ता पक्का समझू पक्का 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 सुरमा भोपाली होली क्यारे छे भाई बाल बाल बच गए बाल बच्चे दामाद जी बक्का ए बक्का दामाद जी जागी जाओ दामाद अरे छोड़ ये गाड़वा उठ पापा आले पापा पापा व्हाट दामाद जी बक्का दामाद जी ये क्या कर रहे हो हाँ मैं पुशअप्स कर रहा हूँ एक्सरसाइज पुशअप एक्सरसाइज मैं भी करता हूँ नहीं आप नहीं कर सकते अरे तुमने नहीं- जो तो करा आप थक जाओगे मैंने जो तो करा भाई एक बे त्रण चार पांच छ सात आठ नौ तुझे जा ढाकी गयो भाई ढाकी गयो जाओ जाओ जाओ। देखो कर तू यहाँ क्या कर रहा है मैं अरे जल्दी बोल अंदर आ रहा था सुबह सुबह नाश्ते का ऑर्डर लेने के लिए नाश्ते का ऑर्डर मंगा दूंगा दामाजी जरा साइड में हो जाओ नाश्ते में क्या खाऊं
और कुछ खाओगे सर? राहुल राजेश मोहन राज रो रहा है। अरे निस्सगिन। स्टेला, आई एम रियली सॉरी, जस्ट लिसन टू मी प्लीज। पापा मेरे लेफ्ट राइट का कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम है, इसलिए मैंने चपेट मार दिया अरे आपको। चलता है दामाद जी। स्टेला! You? How could you? Said you were taking my baby for a drive and you kept him for this long? सूर्पनखा कौन से? ये राहुल राजेश रोहन राज की टीचर है, स्कूल में पढ़ाती है। You're so lucky that I'm taking him to play school. Otherwise, I would have called the police. It's bloody kidnapping. और नाइट किडनैपिंग पुलिस क्या चिल्ला रही है? दामाद जी! ओवरनाइट मतलब क्या होता है? ओवरनाइट मतलब होता है कि नाइट इज ओवर, यानी कि रात खत्म हो चुकी है। किडनैपिंग मतलब क्या होता है कि किड जो है वो नैपिंग कर रहा है, यानी कि बच्चा सो रहा है। और जो स्कूल की बात थी और पुलिस की बात थी, यानी कि बच्चा जो है स्कूल से निकल के बड़ा होके पुलिस बनेगा, ये वो टीचर कहना चाहती थी। दैट्स व्हाट शी वाज सेइंग। ऐसे बोलो ना। कुछ कैसी औरत है, अपने नाते को गले भी नहीं लगाने दिया। हाँ ये गलत है, दैट्स रॉन्ग। पूछना चाहिए टीचर को। अभी बच्चा चला गया, अभी टीचर भी चली गई, और अब आप कब जाओगे? हाँ? ऐसे कैसे जाएंगे? मैं मेरी बेटी से मिला, मेरे नाती से मिला, मेरे दामाजी से मिला। क्या मैं पहली बार लंदन आया हूँ? तुम लोग घुमाओगे नहीं मुझे? ऑफ कोर्स घुमाएंगे। कुकर हाथ पे लगा। आखिरी बार भाई, आखिरी बार। बहुत स्ट्रेन पड़ता है यार, बहुत स्ट्रेन। आखिरी बार नहीं, तुझे बार बार करना पड़ेगा। हेलो हेलो जानू, कैसे हो? Who's this? भूल गए वो रात जब मेरे बदन के गर्म इंजन को तुमने प्यार का कौन बोल रहा है? धक्का दिया था। हेलो याद है तुम मुझे होटल नागराज लेके गए थे जब हमने दोस्ताना देखी थी तो बाहर। देखो ये रॉन्ग नंबर है, इस पे फोन मत करना। ओ बॉय तो ठीक है। काम खत्म हो गया, मजा आ गया, I'm satisfied यार, पसीने छूट गए यार। मेरे भी। चल चल। कृष्णा जी, अंकल आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मैं तो प्रसाद देने आया था, ओह लेकिन आप भी क्या? बॉय के साथ नाते हो? हाँ तो अनर्थ है। लाइफ बॉय साबुन के साथ नहाने में इतनी शॉकिंग बात क्या है? ये कुकर, तू यहाँ क्या कर रहा है? मेरी बीवी है ना, खेले हो तो नाटक में। हम नाटक ही कर रहे थे। हेतल, तू जाके सैंडी के रूम में जाके सो जा। चल, अरे चल। ओके पापा, बाय। तू कहाँ जा रहा है? मैं आज तू मेरे साथ इस कमरे में सोएगा, मैं तेरे ऊपर नजर रखूंगा। हाँ ओके पापा। કેમ છો? મજામાં? પપ્પા નો પજામા. पप्पा प्यार का डांडिया रस खेले. तू क्या लग रहा है? तू आज जमीन में सोएगा।